हेलो पीकॉम स्टूडेंट्स वेलकम बैक माई यूट्यूब चैनल मैं रमेश मेठानी आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे तो अभी हमारा पी के लेक्चर स्टार्ट हो चुके हैं और स्टेट सब्जेक्ट मैंने स्टार्ट करवा दिया था स्टेट सब्जेक्ट में मैंने दो चैप्टर्स सेम फोर के ऑलरेडी उसके कुल ट्वेंटी टू अपलोड कर चुका हूँ लेक्चर वन जो चैप्टर वन है उसके लेक्चर टेन है और लेक्चर टोटल तो बारह लेक्चर है वो चैप्टर टू के हैं और ठीक है तो आज से हमारा नया सेक्शन स्टार्ट हो रहा है और अभी आपने ये बुक देख के तो समझ चुके होंगे हमारे टेक्स के वीडियोस टेक्स के वीडियोस के लेक्चर स्टार्ट कर रहा हूं मैं ठीक है ये बीकॉम सेम फॉर स्टूडेंट्स के लिए है क्लियर जिसमें गुजरात यूनिवर्सिटी कच्छ यूनिवर्सिटी या कोई भी यूनिवर्सिटी का हो यह बेनिफिशियल उन सबके लिए है अगर जिसके कोर्स में प्रॉफिट एंड गेन और बिजनेस एंड प्रोफेशन और सबसे स्पेशल जो चीज है मैं बताऊंगा ये बहुत इंग्लिश एंड गुजराती मीडियम इंग्लिश और गुजराती मीडियम

हवाले जो कि इंग्लिश मीडियम में बोलते हैं एडजस्टमेंट ठीक है वो मैं स्पेशली गुजराती मीडियम वालों को तो भी इसमें स्ट्रेन करूंगा इंग्लिश मीडियम वाले तो मैं कर ही रहा हूं तो इन शॉर्ट दोनों के लिए हेल्पफुल रहने वाली है तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट हम स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर और चैप्टर का नाम है प्रॉफिट एंड गेन्स ऑफ बिजनेस एंड प्रोफेशन एरा धंधा के व्यवस्था नफो लाभ बराबर अगर मैं बात कहूं चलो स्टार्ट करते हैं हम चैप्टर को आप ध्यान दीजिएगा अगर मैं बात कहूं टैक्स तो देखो जो टैक्स शब्द है टैक्स शब्द और अकाउंटिंग शब्द ये दोनों बहुत ही डिफरेंट है बराबर गुजराती मीडियम टैक्स और अकाउंटिंग जो आप अकाउंटिंग करते हो अकाउंटिंग मतलब क्या हो गया कि आपने एक परचेस किया उसकी एंट्री करी सेल किया उसकी एंट्री करी और आपके बुक्स में जो नेट प्रॉफिट आया वो आपका नेट प्रॉफिट ये सब हम किसमें करते हैं ये सब हम अकाउंटिंग में करते हैं बराबर अकाउंटिंग मतलब क्या हो गया जेब पर ते खरीद करो ने जेब पर ते वे करो पी जो नफो बचत हो चोपड़ाओ में नफो गोलता तो है शू कहता हो बदा ने अपने अकाउंटिंग कही लेकिन व्हाट यू मीन टैक्स टैक्स मतलब क्या हो गया कि अभी जो आपने प्रॉफिट अर्न किया जी बराबर उस टैक्स कैसे दोगे आपको पता कैसे लगेगा कि मुझे आज एक लाख का प्रॉफिट हुआ तो मैं एक लाख का मतलब एक लाख का प्रॉफिट हुआ जे एक लाख नफो थे तो उस एक लाख पे मुझे टैक्स कैसे देना है तो यही चीज हम जो रीड करते हैं वो टैक्स सब्जेक्ट में करते हैं तमने तो एक लाख नो नफो है तो एक लाख ऊपर तुमने तो टैक्स भरवा सरकार ने टैक्स हम देते उसको गवर्नमेंट को तो गवर्नमेंट ने क्या किया है अलग अलग हेड अलॉट किए बराबर तो अब कैसे गवर्नमेंट को तुम लोग पे करोगे टैक्स वो क्या है वो इस तरह से क्लासिफाइड है मैं भी आपको समझा रहा हूं सबसे पहले क्या होता है इनकम फ्रॉम टोटल पांच हेड है कितने पांच पांच हेड है इनकम फ्रॉम सैलरी पगार मे तमारी आवक फिर इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी मिलकत मक इनकम फ्रॉम पीजीबीपी मतलब प्रॉफिट एंड गेन्स फ्रॉम बिजनेस जो हम करने वाले ये सेकंड था ये थर्ड मतलब धंधा मे आवक फोर्थ है कैपिटल गेन मतलब मुड़ी आव फिफ्थ है आईओएफएस एफ एस मतलब इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस आई एफ ओ एस अन्य आवको अब ये टोटल पांच हेड होते हैं मतलब गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ने आपको पांच हेड दिए बराबर पांच क्या दिए हेड दिए मतलब अगर फॉर एग्जांपल मैं किसी कंपनी में जाता हूं कमाने के लिए ओके okay, और वो मुझे मंथली कुछ पेमेंट कर रहे हैं तो वो मेरी बिजनेस इनकम नहीं हुई ना वो मेरी हाउस प्रॉपर्टी इनकम हुई ना वो मेरी कैपिटल गेन हुई क्लियर ना वो मेरी अदर इनकम हुई बराबर हूं कोई सवारे नौकरी पर जाऊं सो मैंने ये लको महीने जी मारो मेहनतानु आपे छे

दस से बारह लाख में बेचते हो बराबर तो उसको वो सारे जो इनकम होते हैं वो कैपिटल गेन में जाते हैं किस में जाते हैं कैपिटल गेमी वकमा बराबर और इसमें एक और चीज भी आती है सिर्फ प्रॉपर्टी नहीं आती उसमें एक और चीज आती है ज्वेलरीज भी आती है बराबर जे गोल्ड गोल्ड पर एक तरह नो तमें अगर अगर आप उसको बेचते हो बराबर दोनों को हिंदी मीडियम में समझा रहे हो दोनों को बता रहा हूँ कि अगर ज्वेलरी भी अगर आप बेच रहे हो बर, उस बस भी जो आपको इनकम होती है वो इसमें आती है क्लियर अब मैं ही आपको समझा क्यों रहा हूं ये चैप्टर तो पीजीबीपी धंधे वाला चैप्टर है कि धंधे में से जो आवक है तो इस जो आपका अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो आपको जो सम आते हैं पीजीबीपी के धंधा वाला चीजें धंधा नहीं आवक का उसमें क्या होता है उसमें आपको एक फॉर्मेट दे देते हैं अब उस फॉर्मेट में से आपको कुछ खर्चे माइनस कर देने होते हैं, वो वापस कर देने हैं। और कुछ आवक जो एक्चुअल दिखाई गई होती है वो भी निकाल देनी होती वो रीजन क्यों? उस बेसिस पे आपको निकालना पड़ता है कि मेरे धंधे की टोटल इनकम कितनी है अगर मैं एग्जाम्पल देता हूं कि सपोज कि कोई आ, स्कूल में जाता हूं और वहां पे मुझे सैलरी मिलती है मतलब वो मेरी रेगुलर इनकम है मैं रोज जाता हूं उधर ठीक है और फुल डे काम करता हूं तो वहां पे मुझे वहां पे मुझे मंथली या कुछ ईयरली चलो मान लेते हैं ईयरली मुझे लाख रुपया मिलता है एक साल का क्योंकि इनकम साल की होती है उसके बाद मेरा एक बाजू में मकान है वहां से मुझे साल का लाख रुपया भाड़ा आता है फिर मैं घर पे ट्यूशन चलाता हूं उसमें से मैं लाख रुपया एक कमाता हूं फिर मेरी एक प्रॉपर्टी है अब देखो ये प्रॉपर्टी वाला जो इनकम है ना ये सालों में एक मतलब दस साल पांच साल क्योंकि ऐसा नहीं है कि आज ही तुमने प्रॉपर्टी खरीदी और कल बेचती तो ये बहुत ही रेयर चीज होती है प्रॉपर्टी वाली आवक जो होती है ना मुड़ी आवक वो बहुत रैली होती है ऐसा तो नहीं हुआ कि आज आप गोल्ड लेके आगे दस लाख का और कल इसको बारह लाख में बेच रहे हो ऐसा थोड़ी होता है वो साल में आज लिया तो तीन चार साल बाद बेचते हैं पांच छह साल बाद बेचते हैं बराबर जो ये इसका हम चैप्टर करेंगे मुड़िया कैपिटल गेन करेंगे तब आपको और क्लियर समझ में आएगा ठीक है फिलहाल इतना समझ लो कि कोई भी प्रॉपर्टी को अगर ले रहे हो और बेच रहे हो उसमें से प्रॉफिट हो रहा है या उसमें से नुकसान हो रहा है वो आपका बिजनेस नहीं है तो वो इस हेड में नहीं आएगा बराबर फिर नेक्स्ट आते हैं कि अगर मुझे कैपिटल गेन चलो हो भी गया गोल्ड बेचा मैंने कोई लाख रुपया मुड़ी आवक हो गई मेरी और उसके बाद मेरे को ब्याज मिल रहा है मेरी कोई एफ डी है बैंक में किसी तरह का भी ब्याज होता है ना किसी तरह का भी ब्याज वो आपके अन्य आवक मतलब इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस उसमें ही आता है तो बीस हजार का मेरा वो है तो अगर मैं कहूं मेरी टोटल इनकम मेरी टोटल इनकम मेरी कुल आवक कितनी है तो आप ये बोल सकते हो कि लाख दो लाख तीन लाख चार लाख चार लाख बीस हजार मेरी टोटल आवक है हाँ आप ये बोल सकते हो लेकिन अगर आपसे मैं पूछूं कि मेरी बिजनेस वाली आवक कितनी है मतलब प्रॉफिट एंड गेन्स फ्रॉम बिजनेस कितना है बराबर मारो धंधा में मा नफो के तो क्या ये मेरी धंधा की आवक है नहीं ये मेरी पगार है क्या ये है नहीं ये मेरे मिलकत से आवक है मतलब हाउस प्रॉपर्टी के धंधे की आवक ये रही एक लाख रुपया अब यही मैंने निकाला कि ये सारे इनकम अगर मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में होंगे तो ये एक ये एक ये और ये मतलब टोटल चार लाख बीस में से मैं तीन लाख बीस माइनस कर दूंगा और मैं दिखाऊंगा मेरी पीजीबीपी की इनकम एक लाख रुपया है अभी ये क्यों देखो क्या होता है सैलरी का टैक्स रेट अलग परसेंटेज होता है हाउस प्रॉपर्टी का टैक्स रेट अलग होता है मतलब ये इनका स्लैब ही ही होता है कैपिटल गेन का स्लैब रेट अलग होता है आई ऑफ का फ्लैट थर्टी परसेंट होता है ठीक है तो इस वजह से गवर्नमेंट क्या करती है गवर्नमेंट इन सबको अलग अलग से बांट चुकी है अब क्या होता है कुछ लोग इसमें क्या बोलते हैं फ्रॉड बहुत करते हैं क्या करते हैं कि एक सैलरी इनकी अगर सपोज मेरी बारह लाख की सैलरी आ रही है और मैंने बिजनेस में से दिखा दूंगा कि मैंने पांच लाख का लॉस किया है तो क्या मैं सैलरी में से सेट कर सकता हूं नहीं कर सकता सेट अबर, तो लोग क्या करते अगर ये इस तरह से क्लासिफाई नहीं होता ना तो लोग क्या करते मेरी टोटल आवक ऐसे में दिखाते कि बारह लाख है पांच लाख का बिजनेस में से नुकसान हुआ है तो सात लाख मेरी आवक तो जितनी कम आवक होगी उतना टैक्स कम हो गया इस वजह से गवर्नमेंट ने सबके हेड अलग अलग दे दिए और एक रेस्ट्रिक्शन भी डाली है कि ये खर्चा इसमें नहीं जाएगा और ये इनकम इसमें नहीं जाएगा मतलब एक दूसरे से तभी जाएंगे जब वो उसी की आवक होगी और उसके रिलेटेड ही खर्चे होंगे मतलब मैं ये कहूँ कि मेरे घर के बाजू में हाउस प्रॉपर्टी है उसमें से मैं कमा रहा हूं तो उसके रिलेटेड जो भी खर्चा होगा

एक्सपेंसेस आप माइनस कर चुके हो और वो बिजनेस के रिलेटेड नहीं होंगे उसको हमको वापस क्या करना पड़ेगा एड शो कर ऊपर से उमेर ऊपर से केमा नफा बराबर कारण आपने बात करीने तो कर तो नफो का तो, पांच होने उमेर ऊपर से और इसी तरह से कुछ ऐसी इनकम भी होती है जो आपने डाल दी है आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में बराबर तो वो इनकम जो कि इस हेड की नहीं है

ठीक है बाकी तो आप कर्ज लोगे मुझे पता है तो ट्वेंटी फाइव सम करने की मैं पूरी तैयारी कर रहा हूँ ये पूरे सम अगर आप देख लेते हो कि तो हर एक डिटेल में समझाऊंगा मैं कि ये इनकम इसमें क्यों आ रही है और इसमें क्यों नहीं जा रही ठीक है डिटेल में हर एक हवाला नो तमने अर्थ समझा के आने सुकाम लेवा सुकाम नहीं लेवा तो बस चैनल में बने रहो ने बदा लेक्चर जोता रहो तो इस तरह से हम कि हमने धंधे की इनकम कितनी कमाई है वो हम ये आगने वाले समय जो करेंगे उसमें सीखेंगे तो आई होप कि ये मेरा फर्स्ट इंट्रोडक्शन का जो लेक्चर है वो आपको समझ में आ गया होगा कि हमें क्या करना है ठीक है आगे आने वाले समय तो और क्लियर हो जाएगा हमें इनकम जो एक्चुअल पीजीबीपी की इनकम नहीं है वो लेस करनी है और एक्सपेंसेस जो होने नहीं चाहिए मतलब पीजीबीपी के एक्सपेंसेस नहीं है और इसमें डाल दिए तो वापस एड करने है मतलब आवक नथी बात करवानी जे खर्चा करने नता पर आपने ना में मिलते और वहां पे हम सम की शुरुआत करेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में तब तक के लिए बाय बाय वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना थैंक यू सो मच